आउज़बल नज़ीम बसमीम गोसिफ़ इंटरटेनमेंट फाइव यूट्यूब चैनल पिर साजिद हुसैन शाह की जानब से असलकम मेरे तमाम देखने वाले सुनने वाले बहन भाइयों आज का जो वजीफ़ा मैं लेकर आया हूँ ये एक ऐसा वजीफ़ा है जो हज़रत यूनसम पैगम्बर का वजीफ़ा है इन शह इसके वजीफ़ा करने से जिस तरह अल्लाह पाक ने हज़रत यूनसम की दुआ कबूल की इसी तरह हमारी भी दुआ कबूल होगी वजीफ़े की तफसील बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें बेलैक्यून को प्रेस करें और कमेंट्स में मेरी दुआ के साथ आमीन भी लिख दिया करेंगे तो मेरा हौसला बढ़ेगा कलमा दुनिया के तमाम गम तकलीफ मुसीबतों का इलाज है साइंस और टेक्नोलॉजी के इस दौर में क्या कोई ऐसा कैद खाना बना सकता है जो मछली के पेट में हो और मछली कैदी को लिए हुए हजारों मीटर पानी के नीचे चली जाए जहां अंधेरा ही अंधेरा हो रात का अंधेरा समंदर की गहराई का अंधेरा और फिर मछली के पेट का अंधेरा और जहाँ ना हुआ हो ना जहाँ ना हवा हो ना ऑक्सीजन लेकिन कैदी फिर भी सही सलामत और जिंदा रहे जी कोई नहीं है इस तरह का कैद खाना ऐसा कैद खाना सिर्फ हमारा रब ही बना सकता है क्योंकि अनक शाहिन कदीर बेकुल्ल शम अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है अल्लाह के पास ही इल्म है सबसे ज्यादा अल्लाह ही हम सब को इल्म देने वाला है अल्लाह ही हमारी सब परेशानियां ख़त्म करने वाला है अल्लाह ही मुश्किल से दो चार हुए लोगों को छुटकारा देने वाला है अल्लाह तबारकवाद आला ही है जो हम सब को आसानियां पैदा करने वाला है और मुश्किल से जो कोई दो चार हुआ अल्लाह ते आप मदद यूनसम को मछली के पेट में कैद कर दिया फास रबे का वन कसा बहूते नदा वाह मकजूमन बस अपने रब का फैसला सादर होने तक सबर करो और मछली वाले हजरत यून साम की तरह ना हो जाओ जब उसने पुकारा था और वो गम से भरा हुआ था एक और जगह अल्लाह ताली फरमाते हैं वजनुना वजनू ने जहबा मुजिया बन फजन्ना मछली वाले हजरत यून साम को याद करो जब वो गुस्से से चल दिया और ख्याल किया हम इसे न पकड़ सकेंगे लेकिन हजरत यून साम को जो ही एहसास हुआ कि उनसे गलती हो गई है उन्होंने अपने आप को मलामत किया और मछली के पेट के अंधेरे कैद खाने से अल्लाह को पुकारा अनल इला सुबहान इन्नी को तो मिनमीन बेला वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठा के इलाही तेरे सिवा कोई माबूद नहीं तू पाक है बेशक मैं अपने नफ्स पर जुल्म किया नोट कीजिए हजरत यूनम ने अल्लाह की कैद खाने से रिहाई के लिए तोहीद बारी ताला का ही सहारा लिया और अल्लाह ही की पाकि बयान की किसी नबी वली या अल्लाह के किसी बरकजदा बंदे को नहीं पुकारा और ना ही अल्लाह के सिवा किसी और का वसीला नहीं पकड़ा हजरत यूनस अल्लाम ने कहा लाला यानी ला, इला, इला, अंता। ला इला, इला जो के कल मै है और कहा सुबह का, का। यानी सुबह Allah, जो कि अल्लाह ताला की है और फिर इन्नी कौन जालमीन अपने गलतियों का इकरार और इतराफ इन लफ्जों में किया कि बेशक मैं अपने नफ्स पर जुल्म करने वाले में से हूं बेशक मैं अपने नफ्स पर जुलम करने वालों में से हूँ इस जुमरे में इन बातों का एतराफ़ है कि अल्लाह मैंने तेरे हुक्म के इंतजार न करके तेरा कुछ नहीं बिगाड़ा और मुझे इस कैद खाना में डाल कर तूने मुझ पर कोई जुल्म नहीं किया क्योंकि तू इससे पाक है किसी पर जुल्म करे या तो हम इंसान ही ही हैं जो जल्दबाज हैं ये तो हम इंसान ही हैं जो जर्दबाज हैं ना शुक्र हैं और बेसब्र हैं और अपनी जान पर जुल्म करने वाले हैं तब हमारे गफूर और रहीम रब ने ना सिर्फ अपने नबी की दुआ कबूल की और उन्हें गम कैसे नजात बख्शी बल्कि ये भी फरमाया दिया कि जो भी मोमेंट बंदा ये दुआ मांगेगा कि जो भी मोमिन बंदा यह दुआ मांगेगा उसे नजात मिलेगी फस्त जब नहू व नयू मिन वजाल जी ये मोमिन बस हमने उनकी दुआ कबूल फरमा ली और हमने उन्हें गम से नजात बख्शी सुबह अल्लाह और इसी तरह हम मोमनों को नजात दिया करते हैं अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे, मेरे भाइयों सिर्फ एक तस्बी सुबह की नमाज के बाद कोशिश करें कि पांच वक्त की नमाज पढ़ें और हर नमाज के बाद वरना सुबह की नमाज के बाद और तहजत के वक़्त खसूसी तौर के ऊपर इशा की नमाज के बाद खसूसी तौर के ऊपर जो आपको बेहतर लगे कोशिश करें हर नमाज के साथ वरना इन नमाजों में से सुबह की नमाज के बाद या जिस वक़्त आपको कोई भी किसी किस्म की परेशानी हो गम हो तकलीफ हो मुसीबत हो इनका इलाज चाहते हो तो सिर्फ एक तस्वीर पर हो ला इलाहांता सुबह नका इन्नी कौन तो मिनजमीन एक तस्वीर पर नहीं है सिर्फ रोजाना की रूटीन बना लो इन शाह या जैसे आपको कोई परेशानी होती है अपने रब की तरफ रजू करो अपने रब की तरफ रजू करो और सिर्फ एक तस्वीर पढ़ो ला इलाहा अंता सुबह अनका इन्नी कोम तो सो मरतबा आपने ये तस्वीर पनी है फिर देखिएगा इसका करिश्मा इसकी ताकत इस वजीफे का असर कि इन आपके तमाम गम खत्म आपकी तमाम तकलीफें ख़त्म आपकी मुसीबतें खत्म आपके घर में बरकतें बरकतें मोहब्बतें ही मोहब्बतें होंगी दुआ के लिए हाथ उठाए या बार ताला हमने जो कुछ भी कलाम पाक पढ़ है आपकी आयात पढ़ी अगर इनमें कोई गलतियाँ कुतायाँ हो गई हों तो माफ़ करना हमारी परेशानियाँ ख़त्म कर बार इला अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर अपने प्यारे महबूब आका हजरत मोहम्मद और उनकी आल और साहब इक्राम और हर बरगजीदा बंदे की रिश्तों में शामिल कर बार अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर हमारी दुआई कबूल कर अल्लाह ताली हम सब का हाममेंट फाइव यू चैनल साजिद हुसैन शाह की जानब से वालेकुम कमेंट्स करें शेयर करें लाइक करें सदका जा रही है शुक्रिया